ऑनलाइन स्टडी का भी अपना ही दुख है। चलो मैं आपको पूरी वीडियो में बताती हूँ। आज मैंने घर का बहुत काम किया क्योंकि मैं घर में ऑनलाइन स्टडी करती हूँ और मैं आपको बता रही थी कि हमारे किचन में काम चला है। फिर मुझे पापा ने कहा तो घर में कुछ नहीं करती तो हमारे साथ खेत चल, उसके लिए मैं पानी भर रही थी। फिर उसी जगह मुझे ताऊ जी का फ़ोन गिरा हुआ मिला जो कि कल शाम को गिर गया था। फिर मैं उन्हें देने जा रही थी और साथ में छेड़ने भी जा रही थी। फिर हम पहुँच गए थे खेत में और पापा ये सामान मैंने उठाया, पापा लकड़ी लेके आए थे। और फिर पापा ने ट्रैक्टर को ठीक किया जो कि हमें 2 ढाई घंटे लग गए। ये चल ही नहीं रहा था, यहाँ हम बोर हो गए थे। पर शिरो हमारे साथ बैठा रहा, इसे बहुत प्यास लग रही थी। सच्ची कहते हैं जानवर बहुत वफादार होते हैं। ये हमारे साथ आखिरी टाइम तक रहा जब तक हमने खेत में पूरा काम किया। ये हमने भैया ठीक करने वाले बुलाए थे। देखो शिरो बीच में ही बैठ गया जहाँ हम काम कर रहे थे। फिर हमारी पानी की बोतल भी ख़त्म हो गई थी। पर अच्छी बात ये थी कि हमारा खेत का पूरा काम ख़त्म हो गया था। अब थी हमारे घर को जाने की तैयारी। घर में जाके हमें खाना भी बनाना था क्योंकि आज मम्मा कहीं गए हुए थे। इसी के साथ मैं अपने वीडियो को एंड करती हूँ। मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ।